हे गाइस, गुड मॉर्निंग सभी को। राधे राधे। होप करती हूँ कि आप लोग स्वस्थ होंगे। तो हमारे दिन की शुरुआत हो चुकी है। अभी सुबह के 6 बजे हैं, तो थोड़ी बहुत घर के काम करते हैं, फिर मैं रेडी होंगी। सो गाइस, मैं रेडी हो चुकी हूँ, देख सकते हैं। रेडी होने के बाद मैं जाती हूँ पूजा करने के लिए। पूजा करने के बाद मैं कृष्णा को देखती हूँ, और देखिए सुबह से ही कृष्णा जगा हुआ है और अभी बज चुकी 8। कुछ भी नहीं खाया ये, क्योंकि मैं बहुत बिजी थी, इस वजह से मैं इसे खिला ही नहीं पाई। खिलाने के बाद हम लोग करते हैं दोपहर की तैयारी, दोपहर की खाने की तैयारी। तो आज बनने वाली लौकी और पनीर की सब्जी। और अभी बज रही है शाम का 4 और मैं बना रही हूँ काढ़ा। जी हाँ गाइस, मुझे और किशु के पापा को हो गया है जुकाम, सर्दी खांसी बहुत ही ज़्यादा। तो मैं बना रही हूँ काढ़ा। इसमें मैंने पानी को उबाला, फिर इसमें डाला अदरक, तेज़पाता, लौंग और अजवाइन और थोड़ी सी जिंजर डाला। मैंने इसे डालने के बाद मैं इसे 2-3 उबाल आने दी और इसे अच्छी तरीके से पकाया। सो गाइस, मेरा काढ़ा बनके रेडी हो चुका है। आप लोग कैसे बनाते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और देखिए इसका कलर कैसे आया। बज रही है शाम का 6। हेलो किशु, क्या हो रही है दीदी और किशु का? सो गाइस, शाम हो चुका है। शाम के अभी 6:07 हो रहे हैं। और अभी मेरे कुछ ही देर में, कुछ ही मिनटों में सर आ जाएंगे। लेकिन देखो मैं क्या कर रही हूँ, सर का वेट करने का नहीं, तो यहाँ पर बैठ के किसी के साथ खेल रही हूँ। तो अभी मेरे सर आ जाएंगे, पर फिर भी मैं खेल रही हूँ। वैसे आज का कुछ स्पेशल प्लान तो नहीं है, बट लेट्स सी क्या होगा। एंड इसका मस्ती देख लो आप लोग। क्या कर रहे हो किशु? ये टीवी चलाने का कोशिश कर रहा है, नहीं चला भी लेता है टीवी, मतलब खाली खोलता है, लेकिन जो लगता है वो नहीं लगा पाता। लेकिन इसे पता है कि मतलब रिमोट से लगता है, ऐसे लगता है। ये रिमोट छोड़ता ही नहीं है कभी, और गुस्सा भी आता है इसको। हाँ, गुस्सा तो बहुत आता है। इसमें दांत भी आने लगा है। दांत दिखा दो किशु गाइस को। कितने मारता है ये। अभी तो शुरुआत हुई है टेलर की अभी। चलो चलेगा। और सच में इतना अभी गर्मी लग रहा है ना मुझे, मैं क्या ही बता। मैं अभी जस्ट नहा के आई हूँ, मैं तभी से नहाई नहीं थी। हाँ, सुबह से नहीं नहाए थे? 6 बजे नहाए आप? 6 बजे नहीं, 5 बजे नहाई हूँ। तो एटलीस्ट मैं नहाने में मतलब कम से कम 40 मिनट या 30 मिनट लगता है। सोच रहे 1 घंटा भी लगता है। संडे को मैं 1 घंटा लगा के नहाती हूँ। तो आज इतना टाइम लगा, फिर मैं तैयार भी हुई एकदम अच्छे। अभी क्या तैयार हुए आप? कुछ तो नहीं लग रहा। नहीं, कुछ नहीं किया, बस कपड़ा वपड़ा पहने बाल निकाले बस। कौन आ गया? ये कौन है? अभी आप भी नहाए क्या? इतना आया ही नहीं सुबह। विराज सोजर से पूछा ना, देखो ना बे, 4 दिन में तो एक बार अबे, आती है। हम नहा के आए आज थे अभी। नहा के ज्यादा बोल रही है। चलो कल ही को ना है। दांत देख लगे खरगोश नहीं है ना। भयंकर हंसा था अभी, पता है विराज को बताया था, इतना भयंकर हंसना। हाँ हाँ, तो ठीक है, जाइए आप दांत इसका सारा दिख रहा था। 2 को तो दांत ही निकला, सारा क्या निकला? तो गाइस चलिए बाहर का नज़ारा दिखाते हैं। बाहर में कुछ और ही धमाल मच रही है। तो ये देखिए। तो गाइस, यहाँ पे डिस्कस चल रही है कि दीदी का एनिवर्सरी है, तो कहाँ सेलिब्रेट किया जाए। क्या छोटा पूजा देखने जा रहा है? नहीं, होटल चलिए। छोटा पूजा देखने जा रहा है क्या? बटर चिकन, पेरी फ्राई, क्या छोटा पूजा देखने जा रहे हैं? लेमन। क्या जी, आपको भी जाना है छोटा पूजा देखने? अरे जाए, जब जाए तो आदमी देख ले। चलिए पापा जाना है देखने, छोटा पूजा देखने। चलिए खोलाइएगा धीरे, अगर जाना है तो चीनी नहीं डालना पहले, फिर धीरे बोलेगा, फिर धीरे। पता नहीं, हम जाएंगे कि नहीं जाए, सब चलेगा तो चलेंगे हम। चाय बनाते हैं ना, सर को मना कर दीजिए। या तो काला बन तो कुछ बोले ना, नोट पर ऐसे ऐसे कीजिएगा तो अच्छा नहीं। डॉली चाय वाला भाई रहेगी ना मम्मी? चलिए ना। देख रहा, अकेले छोड़ के कहीं ना जाइए। देख रहा
खाड़ो टाइम में बोले लेके चल जाएगी 7 बजे टाइम बाकी लोग जाएगा तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय।